क्या माने हैं उस विलक्षण सपने के। मैंने देखा कि मैं उस भूचंडी का पीछा कर रहा हूं, मेरा तीर उस पे छूटने ही वाला है कि सहसा वह रूप बदल लेती है, गौ का रूप, और मैं व्याघ्र की तरह उस पे टूटने ही वाला हूं। वो भाग रही है, सारे भूमंडल, स्वर्ग लोक, पाताल लोक, तीनों लोकों में उसे कहीं भी आश्रय नहीं मिलता, क्योंकि मेरा तीर उसका पीछा कर रहा है। मंत्र पिशाचनी भुचंडी के पूजन के मंत्र अर्चना, आओ आओ हम छुपकर देखेंगे। बंद करो ये पिशाच लीला, भूचंडी तेरा काला पहुंचा, मायाविनी तूने सपनों के जाल से मेरे प्रतिशोध की जंझा को रोकना चाहा, लेकिन अब सावधान, ये वाण तेरा काल। तुम मूर्वी करो मेरा वध, मेरे ही शरीर में तो समा गई है देवी, वध करो मेरा। देवी वो नंगी नारी मूर्ति, वो विवत्स दानवी जिसकी ओफ, कहो जिसकी कुक्षी में से वृक्ष निकल रहा है। हाँ प्रीतु, मैं इसे ही कह रही हूं देवी, अच्छी तरह देखो प्रीतु, ये ना पिशाचनी है, ना मायाविनी, ना भूचंडी, ये है माँ, भूमाता, धरती माँ, जननी, जिसकी देह से कोटि कोटि संतान के लिए उदय होती है हरियाली, कुक्षी से निकलता हुआ वो हरा भरा वृक्ष। प्रीतु उठाओ ये धनुष और इसकी कोटि से उखाड़ो शिलाओं को, खेतों में पानी ठहरेगा, मिट्टी में नमी आएगी, हरियाली फैलेगी, और तब सर्व काम दुहा गऊ कि धरती माँ के स्तनों में सैकड़ों मानव संतानों के लिए दूध उतरेगा। गऊ कौन थी वो गऊ जो मेरे सपने में आई? माँ ने दर्शन दिए राजन, क्या कहा, क्यों कहा, यही तो याद नहीं। धरती माँ ने कहा होगा, मैं गऊ हूं पर मुझे धोने वाला कहा है, मैं वसुंधरा हूं, मुझे धोकर अपिष्ट वस्तुओं को निकालने में ही तुम्हारा पुरुषार्थ है। क्यों भूल गया मैं ये शब्द, ओ विश्वरूपा वसुंधरे, अपने बाहुबल से मैं तुझे समतल करूंगा, अपने पुरुषार्थ से सबको जुटाकर तेरी अनंत संपदा को मानव मात्र के लिए प्रस्तुत करूंगा। गाओ गाओ लास का गीत, क्योंकि राजा पृथु सूखे और अकाल का चक्रव्यूह तोड़ रहा है। प्रयास का गीत, क्योंकि धरती की अनंत संपदा का दोहन शुरू हो रहा है। विश्वास का गीत, क्योंकि राजा पृथु ने धरती की गंध को पहचान लिया है और उसे नया नाम दे रहा है, पृथ्वी। थैंक यू।